Hello everyone. So this is our fourth lecture in the series of general mathematics. Okay, in the very first three lectures we have seen line, segments and angles. In second lecture we have seen quadrilaterals, and in third lecture we have seen triangles. So these basic concepts are discussed in this series of each course for general mathematics. Okay, so now we are going to head towards one of the most, again, a very basic concept of mathematics, that is circle. So we have studied this particular geometrical figure since our third standard. Okay, so we know what is circle, but we are going to understand this circle in detail, the parts of this circle, and we will also try to understand some new concepts regarding this circle. Okay, this is basic point that we have to study. Why we want to study such basic concepts of mathematics? Because there was a gap in our educational performance due to the coronavirus pandemic, and we want to fill that gap. Okay, we want to make sure that when we start studying the actual syllabus, we are not going to lack in any kind of knowledge regarding the subject. So to fill that gap, to get back the confidence of studying mathematics, we are studying all these basic concepts. Okay, so circle. Okay, now what is a circle? We all know that a circle is a two-dimensional figure in a plane having locus of points which is equidistant from a point called center. Circle kya hai? What is circle? It is a two-dimensional figure. Okay, so in first three lectures also I have said what is meant by two-dimensional figure. A figure which have dimensions in two axes, towards two axes, that is x-axis or y-axis. Okay, so this is the figure which have dimension towards two axes, suppose x-axis and y-axis. Okay, now this two-dimensional figure, it is in a plane. We consider it that these two-dimensional figures are in a plane. Okay, now this circle, what is it? It is a locus of points. What is it? It is a locus of points. सर्कल क्या है? पॉइंट्स का लोकस है, मतलब बहुत सारे पॉइंट्स जब एक दूसरे से कनेक्ट होंगे, ये सब पॉइंट्स कनेक्ट होकर के जब राउंड शेप क्रिएट करेंगे, व्हाट काइंड ऑफ शेप? राउंड शेप. सो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? सर्कल बोलेंगे. और ये जितने भी पॉइंट्स है, जितने भी लोकस है, जो लोकस ऑफ पॉइंट है, ये सभी के सभी क्या है? इक्वी डिस्टेंस से एक पर्टिकुलर पॉइंट से, जिसे सेंटर कहा जाता है. क्या कहा जाता है? सेंटर. सो दिस पर्टिकुलर पॉइंट इज कॉल्ड एज सेंटर. Also we can call it as midpoint of a circle. ये क्या होता है? सर्कल का मिड पॉइंट होता है. ओके, सो इस पर्टिकुलर पॉइंट से अगर हम लोग एट अ पर्टिकुलर लेंथ बहुत सारे पॉइंट्स का लोकस क्रिएट करते जाएंगे. ओके, सपोज दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट, दिस पॉइंट. सो एन नंबर ऑफ पॉइंट्स आर जॉइंट टूगेदर. ओके, एंड दिस लोकस ऑफ पॉइंट इज कॉल्ड एज सर्कल. ये कंप्लीट जो एक राउंड शेप हमें क्रिएट करके देगा, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? सर्कल बोलेंगे. ओके, सो हमें ध्यान में रखना है कि सर्कल का डेफिनेशन आपको पेपर में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन हमें मालूम होना चाहिए कि सर्कल एक्चुअली है क्या. सो दिस बेसिक कंसेप्ट्स रिगार्डिंग दिस पर्टिकुलर फिगर वी मस्ट नो अबाउट इट. ओके, नाउ देयर आर सम पार्ट्स ऑफ सर्कल. ओके, सम ऑफ द पार्ट्स यू मे नो, सम ऑफ द पार्ट्स and some parts may be new for you. So the very first part I will speak about is center. Ab center sabko malum hai, center kya hai? It is midpoint of a circle. Circle ka midpoint jo hota hai, usse hum log kya bolte? Center bolte hai. Okay, this particular point is called as center of a circle. Ab radius kya hai? What is radius? You can see this purple color line over here. Okay, this purple color line. So this particular line segment, it is a line segment connecting center of a circle to circumference. ये क्या है? ऐसा line segment है
जो सर्कल के सेंटर को सर्कमफेरेंस से कनेक्ट करता है. सो दिस पर्टिकुलर पाथ, ये जो पाथ है ओके, दिस पर्टिकुलर पाथ, सो दिस पाथ इज नथिंग बट सर्कमफेरेंस. ओके, लोकस ऑफ पॉइंट्स जो राउंड शेप में आपको दिख रहा है, सो दिस पर्टिकुलर पाथ इज सर्कमफेरेंस. सो ऐसा लाइन सेगमेंट जो सर्कल के सेंटर और सर्कमफेरेंस को ज्वाइंट करता है, कनेक्ट करता है. ओके, सो इसका एक एंड पॉइंट सेंटर है और दूसरा एंड पॉइंट कहाँ पे, सर्कमफेरेंस के ऊपर है. सो ऐसे लाइन सेगमेंट को हम लोग क्या बोलेंगे, रेडियस बोलेंगे. व्हाट डू वी कॉल इट एज, रेडियस. ओके, रेडियस को हम लोग स्मॉल स्मॉल आर या फिर कैपिटल आर से डिनोट करते हैं. नाउ नेक्स्ट इज डायमीटर. नाउ व्हाट इज डायमीटर, इट इज अ लाइन सेगमेंट हैविंग बोथ द एंड पॉइंट्स ऑन द सर्कमफेरेंस एंड पासेस थ्रू सेंटर. ये क्या है, ये भी लाइन सेगमेंट है और लेकिन इसके दोनों भी जो एंड पॉइंट्स है वो क्या होते हैं, सर्कमफेरेंस के ऊपर होते हैं. नाउ दिस ग्रीन कलर लाइन, दिस लाइन, ओके, दिस इज द डायमीटर ऑफ दिस सर्कल. सो ये जो डायमीटर होता है उसका दोनों भी एंड पॉइंट क्या होता है, सर्कमफेरेंस पर होता है. नाउ दिस एंड पॉइंट एंड दिस एंड पॉइंट, बोथ द एंड पॉइंट्स आर देयर ऑन द सर्कमफेरेंस. ओके, एंड वन मोर बेसिक पॉइंट अबाउट डायमीटर इज दैट दिस डायमीटर पासेस थ्रू द सेंटर. ये क्या है, सेंटर से पास होके जाएगा. ओके, सो एनी लाइन सेगमेंट व्हिच इज पासिंग फ्रॉम द सेंटर एंड इट्स बोथ द एंड पॉइंट्स आर ऑन द सर्कमफेरेंस, दैट लाइन सेगमेंट इज कॉल्ड एज डायमीटर. नाउ नेक्स्ट इज क्वाड. ओके, नाउ इट इज ऑल्सो लाइन सेगमेंट सिमिलर टू डायमीटर. इट इज ऑल्सो लाइन सेगमेंट बट देर इज वन डिफरेंस दैट दिस क्वाड डज नॉट पासिस थ्रू द सेंटर ऑफ अ सर्कल. दिस क्वाड डज नॉट पासिस थ्रू द सेंटर ऑफ अ सर्कल. नाउ वॉट इज द डेफिनेशन ऑफ क्वाड, इट इज अ लाइन सेगमेंट हुज एंड पॉइंट्स लाई ऑन सर्कमफेरेंस. दोनों भी एंड पॉइंट्स क्या है, इसके भी सर्कमफेरेंस के ऊपर ही है. यहाँ पे ये ऑरेंज कलर की लाइन आपको देखने मिल रही है, ये दोनों भी पॉइंट्स जो है इसके एंड पॉइंट्स जो है इस पर्टिकुलर लाइन सेगमेंट के, वो क्या है, सर्कमफेरेंस के ही ऊपर है. लेकिन ये जो हमारा क्वाड है वो सेंटर से पास नहीं हो रहा है. ओके, सो दिस इज पर्टिकुलरली अ क्वाड. ओके, मैं आपको बता दूं एक और बेसिक पॉइंट, दैट डायमीटर इज कॉल्ड एज द लार्जेस्ट क्वाड ऑफ अ सर्कल. किसी भी सर्कल का सबसे बड़ा क्वाड कौन सा होता है, डायमीटर होता है. ओके, बाकी जितने भी क्वाड्स है ऑब्वियसली दे आर स्मॉलर देन द डायमीटर एंड दोज क्वाड्स डज नॉट पास फ्रॉम द सेंटर ऑफ अ सर्कल. नाउ अनदर बेसिक पॉइंट इज सेकंड. दिस इज द बेसिक पार्ट ऑफ अ सर्कल, सेकंड. ये क्या है, ये एक ऐसी लाइन होती है जो सर्कल को दो पार्ट्स में काटती, दो पॉइंट्स पे काटेंगी. मतलब फॉर एग्जांपल कंसीडर दिस लाइन. ओके, कंसीडर दिस एज लाइन एम. ओके, सो ये जो लाइन है, ये लाइन सर्कल को सर्कल से पास हो रही है और सर्कल के सर्कमफेरेंस से पास होगी. यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक पॉइंट और यहाँ पे एक पॉइंट. सो ये जो पर्टिकुलर लाइन है वो सर्कल को दो पॉइंट्स में कट करेंगी, मतलब दो पॉइंट से पास होगी सर्कल के. सो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, सेकंड बोलेंगे. ऐसी लाइन को क्या बोलेंगे, सेकंड बोलेंगे. देखो, हम लोग सेकंड को एक्सटेंशन ऑफ कॉर्ड भी बोल सकते हैं. क्या बोल सकते हैं, कि दैट इट इज अ एक्सटेंशन ऑफ कॉर्ड. सपोज ये जो कॉर्ड है यहाँ पे ऑरेंज कलर की लाइन आपको देखने मिल रही है, अगर मैं इसको एक्सटेंड करूँ इस तरीके से आगे बढ़ाऊं और, तो मुझे क्या मिलेगा, सेकंड मिल जाएगा. ओके, सो डेफिनेशन याद रखना है, इट इज अ लाइन दैट कट्स सर्कल एट टू पॉइंट्स. ओके, नाउ नेक्स्ट इज टेंजेंट. नाउ दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट. टेंजेंट आपको मालूम होना चाहिए, इसे हम डिटेल में स्टडी करने वाले आने वाले क्लासेस में. सो टेंजेंट क्या है, व्हाट इज टेंजेंट, इट इज अ लाइन टचिंग सर्कल ओनली एट वन पॉइंट एंड विच इज परपेंडिकुलर टू रेडियस. ये क्या होती है, एक ऐसी लाइन होती है जो सर्कल को सिर्फ एक ही पॉइंट के ऊपर टच करनी चाहिए. कितने पॉइंट के ऊपर, सिर्फ एक पॉइंट के ऊपर. अगर एक से ज्यादा पॉइंट से पास हो रही है पर्टिकुलर लाइन, तो उसे हम टेंजेंट नहीं कंसिडर करेंगे. ओके, ऑलवेज रिमेम्बर दैट इट इज अ स्ट्रेट लाइन दैट टचेस सर्कल और ओनली एंड ओनली एट वन पॉइंट. ओके, सो यहाँ पे आपको ये रेड कलर की लाइन देखने मिल रही है, ये वाली लाइन. ओके, सो दिस लाइन इट पासिस थ्रू ओनली वन पॉइंट ऑफ अ सर्कल. सिर्फ एक ही पॉइंट से क्या हो रही है वो सर्कल के,
पास हो रही है ये लाइन, सपोज लाइन पॉइंट ए हम लोग कंसिडर करते हैं इसको, सो ये एक पॉइंट से ये क्या हो रहा है, पास हो रहा है टेंजेंट। ओके, अब जो टेंजेंट होता है वो रेडियस से क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। सपोज यहाँ पे हमारा जो सेंटर है उसे हम लोग ओ कंसिडर करते हैं। ओके, सो ये सेंटर से अगर मैं पॉइंट ए तक एक लाइन सेगमेंट बनाता हूँ तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ओ ए क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। सो दिस ओ ए इज रेडियस। ओके, सो ये रेडियस और ये टेंजेंट दोनों भी क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं एक दूसरे से, मतलब 90 डिग्री का एंगल क्रिएट करेंगे। सो याद रखना है हमें कि रेडियस इज परपेंडिकुलर टू टेंजेंट। ओके, नाउ नेक्स्ट बेसिक पार्ट ऑफ द सर्कल इज सेगमेंट। नाउ सेगमेंट क्या है, जब सेकंड या फिर क्वाड, कंसिडर सेकंड और क्वाड और आर्क, ये दोनों जब एक एरिया फॉर्म करेंगे सर्कल के अंदर। देखो यहाँ पे ये जो आर्क है फ्रॉम दिस पॉइंट ओके टू दिस पॉइंट, दिस पार्ट ऑफ अ सर्कमफेरेंस, इसे हम क्या बोलेंगे, आर्क बोलेंगे। क्या बोलेंगे, आर्क। सो ये जो आर्क है और ये पर्टिकुलर क्वाड, ये दोनों के वजह से जो रीजन बाउंड हुआ है, जो रीजन हमें मिल रहा है, दिस रीजन ओके, दिस इज कॉल्ड एज सेगमेंट। इसे हम क्या बोलेंगे, सेगमेंट बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसे, सेगमेंट। ओके, सो व्हाट इज द डेफिनेशन, इट इज अ रीजन बाउंडेड बाय आर्क एंड क्वाड, अ रीजन विच इज बाउंडेड बाय आर्क एंड क्वाड इज कॉल्ड एज सेगमेंट। नाउ व्हाट इज आर्क, एज आई सेड इट इज कनेक्टेड कर्व ऑफ अ सर्कल और पार्ट ऑफ अ सर्कमफेरेंस। ये क्या है, कनेक्टेड कर्व, मतलब ये जो आपको इस पॉइंट से ये पॉइंट का जो आपको सर्कुलर पाथ देखने मिल रहा है, ओके, सर्कमफेरेंस का एक पार्ट होता है ये। क्या होता है ये, इट इज अ पार्ट ऑफ सर्कमफेरेंस, मतलब सर्कल के सर्कमफेरेंस का कोई सा भी पार्ट अगर हम लोग लेंगे तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, आर्क बोलेंगे। क्या बोलेंगे उसे, आर्क बोलेंगे। ओके, नाउ लास्ट पार्ट दैट आई एम गोइंग टू स्पीक अबाउट इज सेक्टर। अब सेक्टर क्या है, इट इज अ रीजन बाउंडेड बाय एन आर्क एंड टू रेडियाई। अगर सर्कल में कोई रीजन क्रिएट हुआ है ड्यू टू आर्क, सपोज यहाँ पे एक आर्क आपको दिखने मिल रही है, ओके, सो दिस इज एन आर्क। ओके, सो ये आर्क और दो रेडियस के इनसाइड का जो रीजन है, अंदर का जो रीजन है, ओके, द रीजन विच इज बाउंडेड बाय टू रेडियस एंड वन आर्क। ओके, आर्क एंड रेडियस से जो रीजन क्रिएट हुआ है उसे हम लोग क्या बोलेंगे, सेक्टर बोलेंगे। क्या बोलेंगे, सेक्टर। ओके, सो हमें मालूम होना चाहिए कि कौन कौन से पार्ट्स है सर्कल के। यू मस्ट नो क्लियरली व्हाट आर द पार्ट्स ऑफ अ सर्कल। नाउ नेक्स्ट वी विल सी सम फॉर्मूला। ओके, नाउ इट इज अ टू डायमेंशनल फिगर, सो ऑब्वियसली वी अनदर कैरेक्टरिस्टिक इट इज एरिया। वी मस्ट नो द एरिया, किसी भी दो डायमेंशनल फिगर का, टू डायमेंशनल फिगर का एरिया आता है तो सर्कल का भी एरिया है। ओके, सो ये एरिया कितना है सर्कल का वो हमें मालूम होना चाहिए। ओके, सो उसके लिए फॉर्मूला क्या है वो हम लोग देखेंगे। ओके, सो एरिया ऑफ अ सर्कल का फॉर्मूला क्या है, पाई आर स्क्वायर। क्या है फॉर्मूला, एरिया ऑफ अ सर्कल इज इक्वल्स टू पाई आर स्क्वायर, जिसमें आर क्या है हमारा, रेडियस है। व्हाट इज आर, इट इज रेडियस। ओके, सो ये जो एरिया है वो क्या होता है, इट इज अ स्पेस। एरिया ऑफ अ सर्कल क्या है, स्पेस इनसाइड द सर्कमफेरेंस। सर्कमफेरेंस के अंदर का जो रीजन है, इस रीजन को हम लोग क्या बोलेंगे, सर्कल का एरिया बोलेंगे। ओके, और वो हम लोग फाइंड कैसे करते हैं, बाय यूजिंग द फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर। ओके, नाउ दिस आर इज रेडियस एंड व्हाट इज पाई, इट इज अ रेशियो ऑफ सर्कमफेरेंस एंड डायमीटर। सर्कल के सर्कमफेरेंस और डायमीटर का जो रेशियो होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पाई बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसे, पाई। एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस पाई, इट इज 3.14159265358979, दिस गोज ऑन। ओके, दिस इज द इरेशनल नंबर, सो यू डोंट नो वेयर दिस पर्टिकुलर डेसिमल नंबर इज गोइंग टू एंड। ये नंबर कहाँ पे खत्म होने वाला है, इसका डेसिमल प्लेस का लास्ट प्लेस क्या है, ये हमें मालूम नहीं है। ओके, इट इज नॉट गोइंग टू टर्मिनेट, सो दिस इज इरेशनल नंबर। सो ये पाई है। ओके,
सो पाई का वैल्यू हम लोग क्या कंसिडर करते हैं, वी यूजुअली टेक पाई एज 3.14. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पाई? 3.14. और वी कैन टेक पाई इक्वल टू 22/7. व्हाट इज द अनदर वैल्यू? 22/7. 22/7 एंड 3.14, इट इज वन एंड द सेम. ओके, सो वेन एवर एन एरिया इज आस्क्ड इन अ क्वेश्चन पेपर टू फाइंड द एरिया ऑफ अ सर्कल एंड रेडियस इज गिवन, सो वॉट यू विल टेक द वैल्यू ऑफ पाई? यू कैन टेक इट एज 3.14 और 22/7. ओके, नाउ दिस इज अ टू डायमेंशनल फिगर, सो द पेरीमीटर दैट इज सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल दैट हैज टू बी फाइंड ऑल्सो. ओके, वी हैव टू फाइंड द सर्कमफेरेंस ऑल्सो. तो वॉट इज द फॉर्मूला टू फाइंड सर्कमफेरेंस? इट इज सी इक्वल टू पाई डी और सी इक्वल टू 2 पाई आर. ओके, देर आर टू फॉर्मूलाज, पाई डी और 2 पाई आर. ओके, सो पाई डी एंड 2 पाई आर, वाई दिस टू फॉर्मूलाज आर एक्सेप्टेबल, वाई इट इज सेम? बिकॉज डी इज इक्वल टू वॉट? 2 आर. डायमीटर क्या होता है? रेडियस का डबल होता है. ओके, सो इफ योर रेडियस इज 2 सेंटीमीटर, रेडियस क्या है आपका? 2 सेंटीमीटर है, तो उस सर्कल का डायमीटर क्या होगा? इट विल बी 4 सेंटीमीटर. ओके, ऑलवेज रिमेंबर दिस, डायमीटर इज ट्वाइस ऑफ द रेडियस. ओके, सो डी इज इक्वल्स टू 2 आर हम लोग कंसिडर कर सकते हैं. सो ये फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए. सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला है 2 पाई आर और एरिया का फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर, जहां पर पाई की वैल्यू क्या है? 3.14, और एल्स यू कैन कंसिडर 22/7. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट सर्कल. ये सब क्या है? हमारा सर्कल के बेसिक कॉन्सेप्ट्स है. और भी सर्कल में कॉन्सेप्ट्स आपको देखने मिलेंगे, लेकिन वो कॉन्सेप्ट्स उतने बेसिक नहीं है. ओके, सो ये जितने भी बेसिक कॉन्सेप्ट्स थे, जो पार्ट्स थे सर्कल के, और जो एरिया और सर्कमफेरेंस का फॉर्मूला है, वो मैंने आपको आज के दिन बताया हूँ. तो आपका होमवर्क क्या है आज का? यू हैव टू डिफाइन सर्कल, रेडियस, डायमीटर, टेंजेंट एंड कॉर्ड. एंड द सेकेंड क्वेश्चन इज यू हैव टू राइट डाउन द फॉर्मूलाज टू फाइंड एरिया एंड सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल. ओके, सो वी विल मीट इन आर नेक्स्ट लेक्चर. ओके, थैंक यू.